अगर आप भी अपनी बाइक के इग्निशन ऑन होते ही अपनी बाइक को सीधा स्टार्ट कर देते हो तो आपका भी फ्यूल पंप खराब हो सकता है। तो बाइक स्टार्ट करते हुए पहले इग्निशन को ऑन करना है, फिर किल स्विच को ऑन करके थोड़ा टाइम ये बजिंग साउंड को एंड होने देना है, फिर अपनी बाइक का इंजन स्टार्ट करना है। ये साउंड आपके बाइक के फ्यूल पंप से आता है और इसको प्राइमिंग बोला जाता है। प्राइमिंग के वक्त आपकी बाइक का फ्यूल पंप फ्यूल लाइंस में प्रेशर बिल्डअप करता है एंड मेक श्योर करता है कि देयर इज फ्यूल रेडी टू फ्लो टू द इंजेक्टर्स। अब ये प्रोसेस आपकी बाइक को स्मूथली चालू होने में मदद करता है विदाउट एनी स्टॉल्स एंड मिसफायर्स। अगर आप ये प्रोसेस स्किप करते हो तो इंजन रफली चालू होता है और ओवर द टाइम फ्यूल पंप की लाइफ कम होती है। तो बस बाइक चालू करते हुए थोड़ा रुक जाओ और मिडनाइट राइडर को फॉलो कर लो। ये साउंड आपके बाइक ये साउंड आपके बाइक के ये साउंड आपके बाइक के प्राइमिंग के वक्त फ्यूल पंप चालू